आप सभी को मेरा नमस्कार। इस चैनल के माध्यम से जैसे कि हमने कहा था कि हम हीलिंग जर्नी के बारे में बात करने वाले हैं। हम बात करेंगे कि हम कैसे अपने इमोशंस को इस तरीके से रेगुलेट कर सकें, इस तरीके से चल सकें उनके साथ कि हम अपनी ज़िंदगी में ऊँचाइयों को देखें, सकारात्मक ऊर्जा में रहें और अपने जो कनेक्शंस हैं, जो हमारे संबंध हैं, उन्हें हम कैसे हील कर सकते हैं।